यह पुट्टी मिक्सर मशीन आवाज क्यों कर रही है, क्या इसके अंदर प्रॉब्लम हो सकती है। चलिए सबसे पहले हम इसके हेड को खोल लेते हैं। खोल लेने के बाद जैसे ही हम छोटी वाली गिरारी को पेचकस की सहायता से बाहर निकालते हैं तो हम देखते हैं इसकी जो टिथ है वह घिस करके बिल्कुल साफ हो चुके हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर मेन गिरारी को बाहर निकालूंगा। मेन गिरारी को बाहर निकालने के बाद इसके अंदर जो लोहे के अंश है अच्छे कपड़े से साफ करने के बाद न्यू गिरारी लगाएंगे। न्यू गिरारी को हम स्लॉट बाय स्लॉट मिला करके स्टील पिन और हैमर की सहायता से सेट कर देंगे। सेट करने के बाद हम लॉक प्लस की सहायता से लॉक को लगा देते हैं। लॉक लगा देने के बाद हम 608 का बेरिंग लगा देंगे जिसे मैं हैमर और शाफ्ट की सहायता से सेट कर दूंगा। सेट करने के बाद हम यहाँ पर बेस्ट क्वालिटी का ग्रीस यूज करेंगे जिसे मैं लगा दूंगा। लगा देने के बाद छोटे वाली गिरारी को सेट कर दें। सेट करने के बाद हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से हेड को सेट कर देंगे। सेट करने के बाद हम इसे चलाकर देखते हैं कि पहले से स्मूथ और क्लीन आवाज आ रही है। इस तरीके से आप भी रिपेयर कर सकते हो।